भाई ये है अपनी MT-15 का नया अपडेटेड मॉडल। और इसमें आपको क्या कुछ मिलता है अगर देखना है तो हमारे फुल डिटेल वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो। एक क्विक रिव्यू भी बता देता हूँ। एक शोरूम प्राइस 1,82,100 रुपये, ऑन रोड प्राइस 2,20,000 रुपये। इसमें आपको मिलने वाला है पूरा हजार्ड फीचर्स, LED वगैरह तो कॉमन था भाई इस बाइक के लिए। यहाँ देखो भाई अपडेट क्या हुए हैं, कलर तो आपको अपडेट हुए ही हैं। पूरा TFT डिस्प्ले के साथ मिलती है इस बाइक में आपको पूरा का पूरा मोबाइल कनेक्टिविटी, साथ ही साथ ये सब कुछ मिल जाता है। इतना अच्छा फीचर्स, इतना अच्छा फिट एंड फिनिश। बाकी आपको बाइक कैसी लगी, ये अपडेटेड कलर कैसा लगा, ये हमें आप ज़रूर कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नया हो सब्सक्राइब करना।